हमारी वीडियो को इस बेल आइकन के लिए क्लिक कीजिए। जैसे हमारी वीडियो अच्छी गंदी लगी तो लाइक जरूर कर दीजिए। जब हमारी वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों आज हम दिखाने वाले हैं ये है तो ये दोस्तों इस मिस्टर के अंदर एक इंजन है और ये ब्रेक है निकले है और यहाँ के व्हील देखिए और इसके व्हील भी शानदार है, बहुत बड़े अच्छे हैं और साल की के बाद भी आप थोड़ा फूल का शेयर भी देख सकते हैं। यूनिकर फ्रूट टैग सेगमेंट चैकमेंट कर सकते हैं आप। अब ये देखिए क्यों आप नहीं कर सकते क्या? आगे कहाँ है जाता मैं आगे देखी थी कार है क्या मुझे कहाँ सीधा दे रहा है तूने गाड़ी आ सदी कदे गाड़ी की अब बता अब गाड़ी हो रहा है दोस्तों आप गाड़ी बस जय गाड़ी के बारे में बताएं आप। हाँ? दोस्तों को ये देखो गाड़ी के ये देखो इसका डोर भी खुलता है और देखिए अंदर कैसी चीजें हैं। ये देखो इसका डोर खुल जाता है ये देखें और अंदर देखें इसके अंदर तो आप देख ले ये वाला भी डोर खुलता है और देखें इसके अंदर सारी चीजें आपने देखना ये सूट की गड्डियां दिखती हैं ये देखो ये सामने इसकी लाइट भी है और सामने इसका इंजन ये भी है और ये क्या है दोस्तों आप बता सकते हैं क्या है दोस्तों ये बताओ। और अगर इसको हम पीछे से देखें तो ये देखो ये दोस्तों जैसा आप हमारी वीडियो देख रहे हैं देख लीजिए ये देखिए दोस्तों ये दोस्तों ये देखिए कैसे जाती दोस्तों आपको हमारी वीडियो ये गई ये छोर से आगे निकल गई और तो हम फिर से ये गई वो गाड़ी ये कैसे अरे नहीं ये रास्ता खत्म था आप जाने देंगे ये गई दोस्तों ये देखिए इसके व्हील्स देखिए इसके इनमें भी शानदार है और ये अब ये देखें और ये देखिए दोस्तों देखिए दोस्तों क्या ये उल्टी होगी ये सीधा गाड़ी है इसको वो नहीं लग गई जो दोस्तों वो जा रही है दोस्तों अब हम इसे करना होगा ये गई दोस्तों में से शूज देखिए वो गई तो और नहीं खतरनाक रास्ता था देखिए बस और अंदर देखिए आप नीचे खड़े देखिए अंदर कैसी जगह है और ये देखिए इसके साइड कैमरे लगे हैं और सीट भी है। तो आप मेरे चैनल को देख रहे हैं गाड़ी की वीडियो मैंने दिखा दिया आप अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों।